गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। मैं भी बहुत बढ़िया हूँ और स्वागत है आपका मेरे चैनल किरण पांडे ब्लॉग्स उत्तराखंड में। तो जैसे कि आपको पता ही है, आजकल मौसम हो रहा है ठंडा ठंडा और 2-3 दिन से तो और ज़्यादा ठंडा हो रहा है थोड़ा, और इसलिए मैं आ गई हूँ छत पे बाल धो के। तो मैंने कहा चलो बाल भी सुखाते हैं, ब्लॉग भी बनाते हैं। स्कूल और हो गया है, दाल वाल भिगा के आई हूँ, अभी बनाऊँगी। अभी 10 बज रहे हैं, आज थोड़ा जल्दी आ गई मैं छत पे, तो मैंने कहा चलो थोड़ा जल्दी चलते हैं आज। और ये देखिए फूल, वाह मुझे तो सच्ची में बाई गॉड गेंदे के फूल ना सबसे सुंदर लगते हैं मुझे, और बहुत दिनों तक रहते भी हैं। तो ये तो बेकार बच्चा आ गया है। तो गाइस मैं आ चुकी हूँ। अब मेरा काम देखिए। अच्छा, इतना सारा दिखाओ। मेरी राइटिंग इतनी गंदी है, इतनी गंदी चलो इतनी गंदी राइटिंग, इतनी गंदी राइटिंग। फट है। क्यों ये गंदी नहीं है? कहाँ है बेटा? बेटा क्या बोला? कहाँ है बेटा? बहुत बिगड़ गया है ये। डब्लू क्या दिया है? डब्लू फॉर वॉच। आप तो बुद्धू हो ना। देखिए ये सब मैंने ही करा है। अच्छा, मैंने करा था ये कल। हाँ मैंने करा था। अच्छा ये खोशे खरगोश। देखो मुझे, मैंने नहा करा। ओ इतना गंदा। मैंने गुड्डी है। ये शैतान। लाइट तो अच्छा रुक जा। आ गई है शैतान। और खाना दाल वाल बना दी मैंने, पापा को दे दिया। पापा रोटी खा रहे हैं, आजकल उनकी तबीयत थोड़ी ठीक है। तो अभी हम राइस बनाएंगे। ऐसा करते हम राइस बनाएंगे और खाएंगे। और ये शैतान बच्चा आते ही इसको हैं, आते ही इसको काम करना है। और मैंने अभी चॉकलेट भी खाई है। ओ मेरे को थोड़ी दिए फिर। और आपने भी खाए? मुझे नहीं दिए गाइस इसने, मुझे थोड़ी देती है। मेरे को प्यार ही नहीं करती है। मम्मा ने भी खाए। मैं तो नानी के घर जाने वाली हूँ। मम्मा ने भी खाए ना, झूठ नहीं बोला। मैं तो नानी के घर जाने वाली हूँ। मेरे 3 ही थे। और ना गाइस भी मेरे को बोल रहा है कि हाँ आप नानी के घर चले जाओ। ये अपना मम्मा मेरे 3 थे। गाइस क्या बोल रहे हैं? सुन रही है मेरी बात? आप सुन रहे हो मेरी बात? गाइस क्या बोल रहे हैं? मम्मा आप नानी के घर चले जाओ, खुशी अपना रहेगी अकेले। मेरी मम्मा भी तो है वहाँ, जो मेरा वेट कर रही है। नहीं, मेरा मम्मी। अरे यहाँ है तो दादाजी हैं, पापा आ जाएंगे। नहीं, मेरे मम्मी। आने लगी है नींद, पता नहीं। और ये लिखती है अभी परी को लेने जाना है, उससे पहले सोना। आजकल सोना हो ही नहीं रहा मेरे दिन में, क्योंकि बहुत लेट हो जाता है यार। 3-3:30 बज जाता है परी के सोने तक। फिर इनको थोड़ी देर सुलाती हूँ, फिर मैं सो जाती हूँ। मैं नहीं सोती हूँ, मैं सो जाती हूँ, उल्टा बोल रही हूँ मैं। इनको सुलाती हूँ फिर मैं नहीं सोती हूँ, क्योंकि टाइम नहीं होता। अब मैं थोड़ा लेट जाती हूँ, फिर मैं नींद ही नहीं आती उतनी लेट। अब अभी नींद आ रही है मुझे। तो ऐसी है वो। आप ये 22। अच्छा लिखो भी, इतना गंदा क्या। तो गाइस बस लेटी थी मैं, बच्चे सोए हैं, मैं आज तो नहीं सोई क्योंकि लेट हो गया ना बहुत ज़्यादा। 3:30 तक हो गया था, फिर क्या ही सो। मैंने उठी गई, मतलब नींद ही नहीं आई मुझे। तो अब रात को ही सोऊंगी टन, और सुबह उठूंगी। तो बस अभी आटा वाटा गूंथती हूँ मैं, और देखती हूँ फ्राइडे है आज, फ्राइडे मार्केट लगेगी। तो मैं सोच रही हूँ आप लोग को फ्राइडे मार्केट घुमा लिया जाए। तो देखती हूँ अभी कितना टाइम होता है। पहले को 5 बजे ट्यूशन जाना होता है ना, तो उससे पहले तो मैं नहीं जा सकती, तो उसके बाद ही जाऊँगी। तो आटा वाटा गूँथते हैं, सब्जी देखूँगी आके क्या बनाना है, क्योंकि मैं आजकल सब्जी रोटी साथ ही बनाती हूँ, ठंडी हो जाती है ना सब्जी।
ठंड के दिन आ गए हैं भैया, गरम गरम खाएंगे। वो गरम मतलब सब्जी को दोबारा गरम करके ना वो स्वाद नहीं आता, तो इसलिए मैं आजकल तुरंत ही बना रही हूँ। बहुत सारे लोग आजकल ऐसा करने लगे होंगे, वैसे भी टाइम इतना कम हो रहा है, कहाँ 8 बजे तक उजाला रहता था और आजकल 6 बजे ही अंधेरा हो जा रहा है बिल्कुल, तो बिल्कुल टाइम नहीं मिल रहा है। तो बातें कम करते हैं और फटाफट करते हैं काम, तो चलिए फिर। फ्राइडे मार्केट परी को छोड़ा मैंने ट्यूशन, मैंने कहा चलो मैं चलती हूँ और बस घूम भी आती हूँ, ज़्यादा कुछ लाना है नहीं, बस घूम के आते हैं। उधर तक तो मैं जाती हूँ, तो मैंने कहा चलो आज टाइम से चलते हैं और दिन बस लेट हो जा रहा है। चलो फिर वहीं जाके मैं दिखाती हूँ, क्योंकि ब्लॉग बहुत लंबा हो जाएगा ना फिर, तो चलो। तो बहुत ज़्यादा भीड़ थी मार्केट में, और सब्ज़ी तो मैंने कुछ लेनी नहीं थी, मैं तो बस घूमते हुए मैं रोज़ ही चले जाती हूँ, तो मैंने कहा चलो ऐसे बाज़ार में भी थोड़ा सा एंटर किया जाए और देखा जाए क्या है करके। तो बस ऐसे ही मैंने कहा आप लोग को भी दिखाती हूँ हमारे वहाँ कैसी मार्केट लगती है यहाँ पर, और तो इसलिए बस आ गई थी मैं घर फटाफट से फिर। देर हो गई, अब चलते हैं घर, पता कितना वीडियो बना कितना नहीं बना,